व्हील्स वगैरह होती ही क्यों है, जब तो हम उसको लेफ्ट या फिर राइट तो मोड़ ही सकते नहीं। तो भाई ये है इन चचा के दिन जिन्होंने यहाँ पर जुगाड़ बनाया है। पहले होता था यहाँ पर भाई गियर सिस्टम जिसको हम आगे पीछे करते थे, तो जिसकी वजह से लोको पायलट का हाथ यहाँ पर दर्द के मारे वो सो जाते थे भाई कई लोको पायलट, तो इसके वजह से ट्रेन जाकर के ठोका जाता था, बड़ा एक्सीडेंट हो जाता था। तो फिर स्टीयरिंग व्हील्स को लाया गया जिसकी वजह से हाथ वाथ दर्द तो देते नहीं थे। तो राइट साइड मोड़ने पे यहाँ पर ट्रेन की स्पीड बढ़ जाएगी, लेफ्ट साइड मोड़ने पे स्पीड डाउन हो जाती थी। तो भाई ये था बस एक जुगाड़ जिसकी वजह से पायलट यहाँ पर जिंदा रहे, मतलब सोए तो ना।